हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक वंस अगेन टू आर ऑनलाइन क्लास सेशन. दिस इज द इंग्लिश लिटरेचर क्लास ऑफ बीए फर्स्ट ईयर एंड वी आर स्टडिंग द फर्स्ट पेपर ऑफ आर सब्जेक्ट दैट इज़ द पोएट्री पेपर. एंड एज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन्स we are going to study as you like it. We already had two video classes on this comedy, pastoral comedy, or I should say romantic comedy. Today we are going to see its summary, scene by scene. This play or this comedy is written in five acts. If we divide it, it is divided in five acts and total 22 scenes. If it is enacted or it was enacted in 22 scenes. So let's begin. First, I will read it and then I will explain it to you. So, let's get started. Act first, scene first. The play opens with a dialogue between Orlando and Adam. Orlando is the youngest son of Sir Rowland de Bois, and Adam is a loyal servant who has been serving the family for many years. Orlando is seen telling Adam that he has been ill-treated by his eldest brother, Oliver. His father had left money for Orlando's education and also left to Oliver the responsibility to properly look after Orlando, also to get him educated. Another son of Sir Rowland de Bois, whose name is Jax, is studying at university and is being properly looked after by Oliver. For some reasons, strange reasons, he has a grudge against Orlando. Orlando tells Adam that he will protest against this discrimination. Then comes Oliver and talks to Orlando in harsh words. Orlando tells Oliver that he owes all respect to Oliver as Oliver is elder to him, but Oliver cannot exploit him only because of his being younger to him. Orlando further says that Oliver treats him as a slave and not as a brother. Oliver, in a fit of anger, slaps Orlando, whereupon Orlando seizes Oliver by his neck. At this point, Adam intervenes and pleads patience. Orlando is determined not to free Oliver until he promises to give him the money allotted to him in the will. Orlando finally releases Oliver and moves out. After the departure of Orlando and Adam, Oliver calls his servant Dennis and orders him to bring Charles, who is a wrestler in Duke Senior's court. Oliver decides to teach Orlando a lesson and also to hold back the money of Orlando's share from the family property. He instructs Charles to break Orlando's bones and give him such severe blows as to kill him. Charles tells him that Frederick, the younger brother of the Duke Senior, has usurped the throne. The senior duke has gone to exile in the forest of Arden, and three or four faithful lords then he assures Oliver that he will give a severe thrashing to Orlando in the wrestling bout, which is to take place next day in the duke's palace lawn. Charles goes out. Oliver now expresses his feeling for Orlando. He says that he hates Orlando because Orlando is loved by all. He has superior strength and, although never schooled, is well informed and cultured.
Now I am going to tell you the story or the first scene in Hindi. इस कॉमेडी की शुरुआत होती है पहले सीन से, जिसमें ऑरलैंडो जो कि इस कॉमेडी का हीरो है, वो अपने नौकर एडम से बात कर रहा होता है। एडम एक बूढ़ा व्यक्ति है जो उसके पिता का भी नौकर था और वो अब इसका नौकर है। ऑरलैंडो एडम से शिकायत कर रहा है कि उसके पिता ने उसके लिए वसीयत में 1,000 पौंड छोड़े थे और उसके बड़े भाई ऑरलैंडो को ये जिम्मेदारी दी थी कि वो उसकी अच्छे से देखभाल करे और उसको अच्छी स्कूलिंग प्रदान करे, उसको अच्छी शिक्षा प्रदान करे। लेकिन ओलिवर ऐसा नहीं कर रहा है क्योंकि वो अपने भाई से जलता है, उससे जेलसी उसको है। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये तीन भाई हैं, ओलिवर, ऑरलैंडो और जैक्स। यहाँ जैक्स की तो ओलिवर है वो अच्छे से देखभाल कर रहा है और इसको यूनिवर्सिटी में वो एजुकेशन के लिए भी उसने भेजा हुआ है, लेकिन ऑरलैंडो को वो एजुकेट नहीं करवा रहा है, उसके साथ नौकरों जैसा बर्ताव करता है। तो ऐसी शिकायत वो एडम से कर रहा होता है। इतने में वहाँ उसका जो बड़ा भाई है ऑरलैंडो का, ओलिवर, वो आ जाता है और ओलिवर आते ही ऑरलैंडो पे कटाक्ष करता है, उसको उसकी यूँ कहें कि इंसल्ट करता है। तो ऑरलैंडो है वो भी गुस्से में आ जाता है और दोनों में हाथापाई होने लगती है। और पहले ओलिवर है वो ऑरलैंडो को चांटा मारता है, लेकिन ऑरलैंडो उससे ज़्यादा ताकतवर है, वो उसको पकड़ लेता है और यूँ कहें कि उसका गला दबा देता है और उसे बुरा भला कहता है और अपनी शिकायत एक्सप्रेस करता है कि तुम मेरे साथ अच्छा बर्ताव नहीं कर रहे हो, और चलो तुम अच्छा बर्ताव नहीं कर रहे हो वो तो तुम्हारी कमजोरी है ही, लेकिन मुझे तुम मेरा जो शेर है जो वसीयत में मुझे दिया है मेरे पिता ने वो मुझे दे दो और मैं चला जाऊँगा। कुछ ऐसी बातें होती हैं। एडम जो नौकर है वो बीच बचाव करके उनको अलग करता है, ऐसा कुछ घटित होता है पहले सीन में। फिर आगे अपन इसी सीन में देखते हैं कि ओलिवर है वो अपने भाई से पीछा वहाँ से छुड़ा लेता है, लेकिन वो काफ़ी गुस्से में हो जाता है और ऑरलैंडो से बदला लेना चाहता है। तो इसके लिए वो अपने नौकर डेनिस को एक रेसलर को बुलाने के लिए भेजता है, जो कि कोर्ट रेसलर है, ड्यूक फेडरिक के महल में जो रेसलिंग का काम करता है, कुश्ती का काम करता है। और उसको बुला के ओलिवर है वो उसको लालच देता है और कहता है कि कल तुम्हारे साथ ऑरलैंडो की जो फाइट होने वाली है, तुम उसमें ऐसे करना, कुछ ऐसा प्रयास करना कि ऑरलैंडो को तुम उसकी खूब पिटाई करो और हो सके तो तुम उसे मार देना, कुछ ऐसा वो करता है। और यहीं इसी सीन में हमें बैकग्राउंड नरेशन के माध्यम से पता चलता है, जो मेन स्टोरी है जो पीछे घटित हो रही है उसका भी पता चलता है, और वो मेन स्टोरी है ड्यूक सीनियर और ड्यूक फ्रेडरिक जो है उसके बीच। यहाँ हमें इसी सीन के माध्यम से बताया जाता है कि ड्यूक फ्रेडरिक है जो कि ड्यूक सीनियर का छोटा भाई है, उसने ज़बरदस्ती ड्यूक सीनियर से ड्यूकेंडम छीन लिया है, या यूँ कहें कि राजपाट छीन लिया है, और ड्यूक सीनियर है वो बिना कोई प्रतिरोध किए राजपाट छोड़ के जंगल आर्डन के जंगल में चला गया है। तो ये भी हमें यहीं देखने को मिलता है। तो इस प्रकार पहले सीन की शुरुआत होती है। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द सेकंड सीन ऑफ एक्ट फर्स्ट। आई एम गोइंग टू रीड दिस पैराग्राफ। द सीन ओपन्स इन अ लॉन नियर द पैलेस ऑफ ड्यूक फ्रेडरिक। Rosaline, the daughter of a banished duke, is feeling extremely sad while Celia, Duke Frederick's daughter, is trying to cheer her up. Celia is fairly aware of the injustice done to his uncle, Duke Senior, by her father. Thereafter, she promises to Rosaline that she would restore the dukedom to Rosaline after her father's death. Rosaline then sheds her sorrow and her spirit is roused again. They start talking about love and express their opinion about it. Celia then scolds Lady Fortune, who is unjust and partial
in showering her favors upon undeserving persons. Rosalind agrees that Lady Fortune is certainly a blind woman who is especially unfair towards women. Celia replies that Lady Fortune is so unjust that she bestows beauty upon those women who are unchaste and chastity upon those who are ugly. Touchstone, the court jester, enters and is welcomed by both Rosalind and Celia. दूसरे सीन में अपन यहाँ तक देखते हैं. सीन की शुरुआत होती है वो ड्यूक फेडरिक के पैलेस के पास लॉन में शुरुआत होती है, जहाँ इस कॉमेडी की जो प्रोटोगनिस्ट है या यूं कहें जो हीरोइन है, रोजालिंड और सीलिया जो दोनों चचेरी बहनें हैं, वो बातें कर रही होती हैं. सीन के शुरुआत में हम देखते हैं कि रोजालिंड जो ड्यूक सीनियर की बेटी है वो अपने पिता के साथ जंगल में नहीं गई, वो यहीं है. ड्यूक फेडरिक ने उसको यहीं रख लिया था अपनी बेटी के साथ, क्योंकि ये दोनों बहनें आपस में बहुत एक दूसरे को पसंद करती हैं और सीलिया है वो रोजालिंड के बगैर नहीं रह सकती, तो वो यहाँ रुकी हुई है. लेकिन वो दुखी है और यूँ कहें जैसे वो रो रही है, क्योंकि वो अपने पिता से बिछड़ चुकी है. उसके पिता है वो जंगल में चले गए हैं और सीलिया है वो उसे चीयर अप करने की कोशिश करती है, उसे मनाने की कोशिश करती है, उसे खुश करने की कोशिश करती है. तभी उन दोनों के बीच कुछ ऐसी बातचीत चल रही होती है कि डेस्टिनी है वो सबकी सेम नहीं होती, और वो साथ ही ये भी कहती है कि जब मेरे पिता से मुझे ड्यूक फर्डिनेंड से मुझे जब ये राजपाट मिलेगा तो मैं तुम्हें लौटा दूंगी. एक्चुअली ड्यूक फ्रेडरिक से जब मिलेगा तो कुछ ऐसी बातें उसके बीच में होती हैं. फिर वो दोनों बहनें लेडी फॉर्च्यून के बारे में बात करती हैं और कहती हैं कि लेडी फॉर्च्यून है वो एक अंधी देवी है, भाग्य की जो देवी है वो अंधी देवी है, क्योंकि वो ब्यूटी तो विशेष तौर से उन महिलाओं को दे देती है जो फेथफुल नहीं होती हैं, और जो फेथफुल रहने की चेस्टिटी का जो गुण है वो उन महिलाओं को दे देती है जो कि दिखने में सुंदर नहीं होती. कुछ ऐसा वार्तालाप उनके बीच में चलता है. आगे अपन पढ़ते हैं. Touchstone, the court jester, enters and is welcomed by both Rosalind and Celia. He informs them that he has come to take them to the Duke. Then they are joined by a courtier, Le Beau, who tells them that they have missed a good sport as Charles, the champion wrestler, has disabled his three young opponents. It is now a young man with the name of Orlando to fight the court wrestler. Duke Frederick, accompanied by a few of his courtiers, now arrives. He is followed by Orlando, Charles, and some attendants. Everybody thinks that Charles would easily defeat Orlando. Rosalind and Celia are also moved to pity when they come to know that Orlando, a handsome young man, is to risk his life by fighting the court wrestler, who is unfortunately a man of great strength. All of them, Duke Frederick, Rosalind, and Celia, try to dissuade Orlando from fighting with Charles but Orlando is quite determined to and says that he needs only their good wishes and blessings to win the match. Till here I am going to tell you the story in Hindi. सेकंड सीन में अपन आगे देखते हैं. रोजालिंड और सीलिया जो बातें कर रही होती हैं, उनके पास टच स्टोन आता है जो कि मस्करा है उस कोर्ट का, ड्यूक फेडरिक के कोर्ट का मस्करा है. वो आता है और वो उन दोनों को ड्यूक फेडरिक के पास ले जाने वाला होता है. इतने में वहाँ ले ब्यू नाम का एक कैरेक्टर कोर्टियर और आता है और वो आके बताता है कि आप लोगों ने मैच मिस कर दिया. चार्ल्स जो कि कोर्ट रेसलर है, कोर्ट का जो मुख्य पहलवान है, उसने सुबह से अब तक तीन लोगों को कुश्ती में हरा दिया है, और यूँ कहें
अब वो अगली एक कुश्ती और लड़ने वाला है, रेसलिंग और करने वाला है, और ये रेसलिंग ऑरलैंडो नाम के एक यंग लड़के के साथ होने वाली है, ऐसा वो बताता है। इतने में आगे अपन देखते हैं कि ड्यूक फ्रेडरिक की स्टेज पे एंट्री होती है, और ड्यूक फ्रेडरिक के साथ ऑरलैंडो, चार्ल्स और जो अटेंडेंस है उनकी एंट्री होती है। यहाँ अपन एक चीज़ और देखते हैं कि सब लोग जो स्पेक्टेटर हैं, जो कि ये रेसलिंग देखने आए हुए हैं, उनमें ड्यूक फ्रेडरिक भी है, सीलिया भी है, रोजेलिंड भी है और अन्य स्पेक्टेटर्स भी हैं। उन सबको यूँ लगता है जैसे चार्ल्स है वो आसानी से ऑरलैंडो को मार देगा, और ड्यूक फ्रेडरिक, रोजेलिंड और सीलिया तो उसे डिसवेड भी करते हैं, या यूँ कहें उसे मनाने की कोशिश भी करते हैं ऑरलैंडो को कि तुम इसके साथ फाइट मत करो वरना ये तुम्हें मार देगा। लेकिन ऑरलैंडो नहीं मानता और वो कहता है कि आप बस मुझे शुभकामनाएँ दीजिए, मैं निश्चित रूप से जीतूँगा। ऐसा कुछ इस सीन में हमें देखने को मिलता है। आगे अपन देखते हैं, इन द कॉन्टेस्ट चार्ल्स इज सरप्राइजिंगली थ्रोन डाउन बाई ऑरलैंडो इन अ मैटर ऑफ मिनट्स। ड्यूक फ्रेडरिक वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट ऑरलैंडो ऑन हिज अ सक्सेस, बट वेन ही लर्न्स टू हिज डिसमे दैट ऑरलैंडो इज द सन ऑफ सर राउलैंड डी बॉयज, हिज एनिमी, ही लॉसेज हिज टेम्पर एंड डज नॉट इवन गिव ऑरलैंडो एनी रिवॉर्ड। सीलिया एंड रोजेलिंड फील शॉक्ड एट द बिहेवियर ऑफ द ड्यूक। बोथ रोजेलिंड एंड सीलिया ट्राई टू चीयर अप ऑरलैंडो बाई चीयरफुल वर्ड्स। रोजेलिंड इवन ऑफर्स हर नेकलेस, बट ऑरलैंडो इज टू डिसअपॉइंटेड टू स्पीक एनीथिंग। ले बू आस्क्स ऑरलैंडो टू रन अवे फ्रॉम द ड्यूक्स टेरिटरी। ही ऑल्सो टेल्स हिम दैट अमंग द टू लेडीज, द टॉलर वन इज द डॉटर ऑफ बैनिश्ड ड्यूक एंड द अदर वन इज द डॉटर ऑफ द प्रेजेंट ड्यूक। ही ऑल्सो इन्फॉर्म्स ऑरलैंडो दैट सीलिया, ड्यूक फ्रेडरिक्स डॉटर, इज ऑफ अ नोबल नेचर एंड सी लव्स हर कजन रोजेलिंड इमेंसली। ऑरलैंडो लीव्स द पैलेस प्लेस थिंकिंग हेवनली अबाउट रोजेलिंड। और यहाँ इसी सीन में अपन आगे देखते हैं कि सबकी उम्मीदों के विपरीत ऑरलैंडो है वो कुछ ही मिनटों में चार्ल्स को हरा देता है, तो सब सरप्राइज रह जाते हैं और प्रशंसा करते हैं ऑरलैंडो की। जब इनाम देने की बारी आती है, रिवॉर्ड की बारी आती है, तो ड्यूक फ्रेडरिक है वो बड़ा निराश हो जाता है, क्योंकि उसे पता चलता है कि जिसको वो इनाम देने वाला है वो एक्चुअली सर राउलैंड डी बॉयज का बेटा है, और सर राउलैंड डी बॉयज एक कोर्टियर था एक्चुअली, जो ड्यूक सीनियर की सपोर्ट करता था। तो ये जान के ड्यूक फ्रेडरिक नाराज़ हो जाता है, अपन यूँ कहें, और उसको रिवॉर्ड नहीं देता और बिना रिवॉर्ड दिए ही चला जाता है। लेकिन यहाँ मेन कहानी की शुरुआत हो जाती है, और वो है, यहाँ रोजेलिंड है और ऑरलैंडो है, वो एक दूसरे को पहली ही नज़र में पसंद करने लगते हैं, और यहाँ उनकी अपन यूँ कहें कि लव स्टोरी की शुरुआत होती है। और रोजेलिंड है वो एक यादगार के रूप में अपना नेकलेस है वो भी उतार के उसको ऑरलैंडो को दे देती है, और इतने में ही ले बाऊ जो वहाँ कोर्टियर होता है वो ऑरलैंडो को सलाह देता है कि तुम्हें अब यहाँ से तुरंत निकल जाना चाहिए, और वो ही उसे सारा जो रोजेलिंड है, सीलिया है, उनके बारे में उसको बताता है, और कुछ ऐसे ही अच्छी यादों के साथ इस सीन सेकंड का अंत होता है। अब अपन चलते हैं सीन थर्ड की तरफ, एक्ट फर्स्ट का अंतिम सीन है। पहले लेट मी रीड इट इन इंग्लिश। द सीन ओपन्स इन अ रूम इन द पैलेस ऑफ ड्यूक फ्रेडरिक। रोजेलिंड एंड सीलिया आर सीन इंगेज्ड इन कन्वर्सेशन। रोजेलिंड एक्सप्रेसेज हर लव फॉर ऑरलैंडो एंड आस्क सीलिया टू स्टैंड बाय हर। द डोर इज फ्लंग ओपन, ड्यूक फ्रेडरिक एंटर्स। His eyes are full of anger. He orders Rosalind to leave the court. He says that she will be killed if she is found within 20 miles of the court. She is given a time of 10 days. Rosalind wants to know her fault. She says that she has been loyal to the Duke all the time.
Duke Frederick says that she is the daughter of the banished Duke, and as such he cannot trust her. Celia insists on accompanying her. Duke Frederick calls Celia a fool and asks Rosaline to leave the court. The Duke leaves the room. Celia decides to go along with Rosaline. They plan to go in search of the banished Duke in the Forest of Arden. They decide that Rosaline should dress herself as a man and Celia should cover her face with color and put on a poor and mean attire. The taller Rosaline takes up the name of Ganymede and Celia is to be called Aliena. The two persuade Touchstone, the fool, to go with them for company. They take their jewels and gold and find the fittest time and the safest way to leave the palace. In this way, the scene shifts from the court to the Forest of Arden. एक्ट फर्स्ट के तीसरे सीन में अपन देखते हैं ये ड्यूक फ्रेडरिक के महल में इस सीन की शुरुआत होती है और महल के एक चैम्बर में रोजालिंड और सीलिया दोनों चचेरी बहनें आपस में बातें कर रही होती हैं और रोजालिंड यहाँ सीलिया को अपना लव एक्सप्रेस करके बताती है कि वो ऑरलैंडो को पसंद करने लगी है उनके बीच में हंसी खुशी की ऐसी बातें चल रही होती है इतने में ड्यूक फ्रेडरिक कमरे में आता है बड़ा गुस्से में होता है और आते ही वो रोजालिंड को चेतावनी देता है और यूँ कहें कि उसे ऑर्डर देता है कि तुम ये महल छोड़ के तुरंत चली जाओ और महल के आसपास अगर दिखाई दी तो तुम्हारा कत्ल कर दिया जाएगा रोजालिंड रोने लगती है सीलिया भी रोने लगती है और दोनों इंसिस्ट करती हैं रोजालिंड तो अपनी गलती भी पूछती है कि मेरी क्या गलती है यहाँ उसकी कोई गलती नहीं होती है लेकिन ड्यूक फ्रेडरिक है वो एक्चुअली जलता है और उसे यूँ लगता है जैसे जनता है वो रोजालिंड को ज़्यादा पसंद करती है और उसकी बच्ची को कम पसंद करती है तो वो उससे छुटकारा पाना चाहता है इतना कह के वो वहाँ से चला जाता है लेकिन सीलिया है वो अपनी बहन को बहुत पसंद करती है उनके बिना नहीं रह सकती तो वो कहती है कि तुम जहाँ भी जाओगी मैं तुम्हारे साथ चलूँगी तो वो दोनों मिल के रोजालिंड और सीलिया मिल के प्लान बनाती हैं कि अपन ऐसा करते हैं दोनों ही महल छोड़ देते हैं और यहाँ से चल पड़ते हैं लेकिन दोनों चूँकि लड़कियाँ हैं तो सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा थी तो दोनों डिसाइड करती हैं कि रोजालिंड है वो एक पुरुष का रूप धारण कर लेता है और धारण कर लेती है और अपना नाम रख लेती है गैनीमिड और सीलिया जो है वो एलियना का रूप धारण कर लेती है एक ग्रामीण लड़की बन जाती है और वो उसकी बहन बन जाती है तो ये दोनों भाई बहन हो जाते हैं गैनीमिड जो कि लड़का बन चुका है और सीलिया है वो एलियना बन चुकी है और वो अपनी सुरक्षा के लिए ये ही नहीं करती एक और काम करती हैं और वो है जो टचस्टोन जो कि वहाँ कोर्ट में मस्करे का काम करता है एक फूल का काम करता है जिसका काम होता है कोर्टियर्स को हंसाना या यूं कहें कि उनकी फॉलीज पे कमेंट्स करके हंसाना या उन फॉलीज को उजागर करना कुछ ऐसा इसका काम होता है तो उसको भी अपने साथ ले लेते हैं ताकि सुरक्षा रहे और तीनों महल छोड़ के और आर्डन के जंगलों में चल पड़ते हैं आर्डन के जंगल वही जंगल हैं जहाँ पे ड्यूक सीनियर है वो भी रह रहा है तो ये इस प्रकार पहले एक्ट का अंत होता है और पहले एक्ट में हमें सिर्फ तीन ही सीन हैं वो देखने को मिलते हैं नेक्स्ट एक्ट अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे थैंक यू वेरी मच